अस्थमा लोगों में कई समस्याएं पैदा कर सकता है, जैसे आंखों में जलन, खांसी, नाक बहना, गले में खराश, सांस लेने में तकलीफ, शरीर में दर्द और अधिक पेशाब आना। कभी कभी बुखार और सामान्य अस्वस्थता का अनुभव हो सकता है। वायरल और बैक्टीरियल संक्रमण से समस्या उत्पन्न हो सकती है। कुछ अतिरिक्त जोखिम लेने वालों के लिए अस्थमा बहुत खतरनाक हो सकता है, जैसे कि नंबू या अज्ञात कीटाणुओं की तैयारी के कारण पेशेवर। हालांकि हल्के अस्थमा वाले अधिकांश लोगों के स्वास्थ्य में कोई अपेक्षित परिवर्तन नहीं होता है। इसलिए जितनी जल्दी हो सके सहायता और उपचार के लिए डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक, कमेंट और शेयर करें।